sword if it's not me it's pointing toward. I'm not worried, I'll follow reward. You pop my head open like a door. And pop his head open like a cork. तो ये है व्हाट्स हैपनिंग गाइस, माय नेम इज सौर्यांश और आप देख रहे हैं सौर्यांश गेमिंग। तो गाइस आज मैं करने वाला हूँ ओनली शॉटगन चैलेंज। तो गाइस शॉटगन चैलेंज तो हमें एक सब्सक्राइबर ने बोला था, तो गाइस उस सब्सक्राइब की बात मानी मैंने और करा शॉटगन चैलेंज। तो भाई लाइक तो बनता है ना, लाइक करोगे भाई। तो गाइस अब की बार का लाइक है मैं 10 लाइक्स। तो गाइस जल्दी जल्दी जाके जाओ, जल्दी जाके लाइक्स करो और आगे बढ़ने से सब्सक्राइब कीजिए। टॉप है गाइस और उतरते ही मेरे को मिल गई थी M187 जिसका नाम है डबल शॉटगन। तो गाइस यहाँ पे पड़ा है लेवल 2 का हेलमेट और एक बैग भी मिल गया। तो गाइस और यहाँ पे पड़ी है एक वेस्ट। तो गाइस मैं नीचे आता हूँ और मेरे को यहाँ पे मिलती है एक छोटी शॉटगन। तो गाइस अब हम चलते हैं सामने वाले घरों की तरफ। तो इस पर मैं स्टॉक फेंक देता हूँ क्योंकि इसका ज़रूरत तो है नहीं। अरे हाँ गाइस ये तो उसमें यूज़ हो सकती है, क्या बोलते हैं उसे, वो वाली शॉटगन होती है M1014। हाँ M1014 में यूज़ होती है गाइस। और कहीं पे बैग अच्छा मिल गया तो मज़ा आ जाएगा। वो सामने में बैग पैक लेवल 3 का है। तो गाइस अब तो मज़ा ही आ गया गाइस। यहाँ पे थोड़ा लैग हो रहा है, कोई बात नहीं गाइस। वीडियो को एंजॉय करो और सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को। तो गाइस यहाँ पे MP40 थी पर उठा नहीं सकते क्योंकि शॉटगन चैलेंज था। तो गाइस अब चलते हैं हम आगे की तरफ। उसके बाद मैं आता हूँ यहाँ पर और यहाँ पे मेरे को पड़ती है जब मैं एल शेप के अंदर जाता हूँ। तो वैसे भी आगे आगे देखते रहना कि मेरे को कैसे पड़ती है। तो PSS चला रहा होता है बंदा, मेरे को पता ही नहीं चलता कहाँ से, पर मैं तो बाद में पता जाने को वहाँ से मार रहा हूँ तो नीचे करता हूँ। फिर उसके बाद गाइस मैं ऊपर चढ़ता हूँ और तभी वो बंदा फायर कर लेता है।
आपको आलोक मिलेगा गाइस। फिर आलोक का गिव अवे करूँगा मैं, 3 आलोक कैरेक्टर गिव अवे। तो गाइस आप बोलोगे तेरे पास तो आलोक नहीं है तो हमको क्या देगा। तो गाइस मैं आलोक इसलिए नहीं टॉप अप कराता हूँ क्योंकि तो गाइस फिर आप लोगों को क्या मिलेगा। तो गाइस आप लोगों के लिए मैं टॉप अप कराऊँगा। तो गाइस सब्सक्राइब करते रहो गाइस मेरे चैनल को। तो गाइस इस बार का लाइक हम भूल तो नहीं गए, लाइक में 10 लाइक्स का गाइस। कैसे फंस गया है फिसट जैसा। अभी देखिए गाइस पहले पीछे लिया मैं, फिर इधर की साइड लिया, फिर अब देख रहा हूँ उधर की साइड लिया। भाई मॉन्स्टर बहुत अच्छी चीज़ होती है। तो गाइस अब हम यहाँ से लगाते थोड़ा कट और चलते हैं आगे की तरफ। तो ये गाइस मैं उसके बाद आता हूँ पीक की तरफ, घुमा फिरा के वहाँ से। तो गाइस हमको एक ग्लोअल दिखती है और से 3 मिली पर 11 हो जाती है। तो गाइस उसके बाद हम चलते हैं आगे की तरफ। फिर मैं पहले गन चेंज कर लेता हूँ ताकि मेरे को परेशानी आए, क्योंकि डबल शॉटगन जल्दी आसान होती है। उसके बाद मैं यहाँ से घुमा के चलता हूँ नीचे कोटेड वॉक के बाद। उसके बाद मेरे को एक गाड़ी दिखती है सामने से ही, ये आई गाड़ी, और ये मेरा होता है सेकंड किल, क्योंकि ऐसे ही नीचे पे ठुक जाती है। अभी देखना गाइस कैसे ठुकती है। इसके साथ बुराई वाला होता है, लो गया उसके साथ गाइस। अभी देखिए मैं उल्टा लाता हूँ गाड़ी को, जबकि उसने मेरे को ठोकी भी थी। अब देखिए गाइस इसका पूरा वक्त चालू हो गया। अब देखिए यहाँ पे आया, मैं गाड़ी से उतरा। अब देखिए गाइस अभी मैं से मार दूँ, मैंने ग्लू वॉल लगाई, उसने मेरे को डैमेज दिया, डैमेज तो नहीं दिया, मैंने उसे डैमेज दिया, 9 का डैमेज पड़ा। उसे वो ग्लू वॉल पे मारे जा रहा, मैंने उसे एक हेड दिया, उसने वापस अपने उधर ग्लू वॉल लगाई। और कैसा बंदा था, अंदर गया। अभी देख लो गाइस इसको क्या ओपी वाला हेड लगता है।